तो हेलो जी, वेलकम बैक इन अदर न्यू ब्रांड वीडियो। तो आज की वीडियो ना भाई बहुत ही मज़े की वीडियो है। ठीक है, ऑडियंस में हम जाएंगे, आवाम में जाएंगे और हमने एक प्रैंक करना है छोटा सा। वैस भाई, इसमें मैं जूतियाँ भी पड़ सकती है। ठीक है, ऐसा कौन सा प्रैंक है भाई कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो प्रैंक ये है भाई, ये आप सुन सकते हैं। तो भाई फाट प्रैंक बनाने जा रहे हैं हम, आपको थंबनेल से पता चल गया होगा। ठीक है, तो चलें फिर। चलो चले फिर। तो जी आज की ये वीडियो फारी प्रैंक के ऊपर वीडियो थी। उम्मीद करता हूँ जी आपको बहुत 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 अच्छी वीडियो लगी होगी। इसी के साथ वीडियो को हम ख़त्म करते हैं, दी एंड करते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है ना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। व्हाट्सअप।